आज बनाएंगे कीटोजेनिक प्रोटीन केक। प्रोटीन केक बनाने के लिए एक बोल में 3 स्कूप चॉकलेट फ्लेवर्ड वे प्रोटीन लीजिए। उसमें 20 ग्राम मक्खन, 1 बड़ा चम्मच बारीक कटे हुए अखरोट, 1 बड़ा चम्मच बारीक कटे हुए बादाम और 1 कप पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इस मिश्रण को एयर फ्रायर के बर्तन में निकाल लीजिए और 160 डिग्री सेल्सियस पर 10 मिनट के लिए बेक कर लीजिए। और ये रहा आपका यमी प्रोटीन केक रेडी। न्यूट्रिशन वैल्यू की जानकारी के लिए जाइए हमारी वेबसाइट juicedigital.in पर। ऐसी स्वादिष्ट रेसिपीज के लिए जरूर सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल जूस फूड पर।